हेलो दोस्तों, प्राइमैक चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम जो बात करने वाले हैं एक गैस गीजर के बारे में। आप देख रहे हैं इसके बिल्कुल कनेक्शन बिल्कुल अलग अलग आप देख रहे हैं, बिल्कुल इसके कनेक्शन कहीं से कहीं तक हमारे ज्वाइंट नहीं है। लेकिन आज हम बात करेंगे दोस्तों इसकी कॉइल और कनेक्शन और ए टू जेड के बारे में। दोस्तों पूरी की पूरी आपको मैं आज इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये कॉइल है और कॉइल को मैं यहाँ से खोल के मैं आपको दिखाता हूँ। जो कि आपने देखा है इसको डिब्बी हम बोलते हैं और इसको जो है इसके पूरे चूहे ने जो कनेक्शन है वो इसके पूरे के पूरे यहाँ से पूरे काट रखे हैं। आप देख रहे हैं बहुत अच्छी तरीके से आपको दिखाई दे रहा होगा, पूरे कनेक्शन जो है चूहे ने यहाँ से और यहाँ से काट रखे हैं, बिल्कुल यहाँ से पूरी की पूरी चिप वगैरह। क्योंकि ये चिप जो है मैंने इसमें सेंसर जो है ये न्यू लगाया है, जिससे कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। क्योंकि यहाँ से आप देखें चिप के यहाँ से पूरे के पूरे तार यहाँ से काट दिए थे चूहों ने, जिसकी वजह से ये चिप हमें बदलनी पड़ी। और साथ ही साथ दोस्तों ये जो कॉइल के कनेक्शन है ये भी चूहों ने पूरी तरीके से काट दी थी, जिससे कि मैंने ज्वाइंट किए हैं जैसे थे। और अभी कभी भी आपके साथ में ऐसी समस्या आए जिससे कि कभी भी चूहे आपकी वायरिंग काट दें, तो साथ ही साथ आपको पूरी की पूरी हमें कॉइल बदलनी पड़ेगी। आप जोड़ ना लगाएं, क्योंकि जोड़ अगर धोरे धोरे होते हैं तो आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं कहना चाहूँगा, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों तुरंत कर लीजिए। और दोस्तों लास्ट में अगर वीडियो आपको पसंद आए तो दोस्तों एक लाइक ज़रूर बनता है, दोस्तों लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये डिब्बी है, तो डिब्बी को बदलने के दोस्तों हमें यहाँ से इसके जो लाइटर हैं ये हमें पेचकस की मदद से यहाँ से हमें खोलने पड़ेंगे, जिससे कि हम आसानी से इनको बदल सकें। तो ये हमने यहाँ से बदल के इसको रख दिया है। अब हम दूसरा जो लाइटर है इसको भी हम यहाँ से खोल देते हैं। अब आपने देखा तीनों के तीनों ये हमारे सेंसर साथ ही साथ हमारे लाइटर पूरे के पूरे यहाँ से अलग हो चुके हैं। अब मैं इसको रख देता हूँ एक तरफ। अब मैं जो है जो न्यू डिब्बी है हमारे पास, मैं इसको इसमें अटैच करता हूँ, मैं इसमें लगाता हूँ। अब आप देख थोड़े कंफ्यूज हो रहे होंगे कि ये अब कौन सा हम किधर लगाएं। तो इसमें कंफ्यूज होने की कोई बात नहीं है। आप तीनों देख रहे हैं, आप देख रहे हैं दोनों ये एक साइज के हैं और ये थोड़ा सा अलग साइज का है। तो जो हमारा लंबा वाला साइज का है ये दोस्तों एक सेंसर है। ये किस तरीके से काम करता है दोस्तों, इसकी मैं एक नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। क्योंकि इसमें जो है हमारा लाइटर का ये लाइटर नहीं है, इसमें कोई चिंगारी वगैरह कुछ नहीं आती है। इसका खाली काम होता है, इसको आग जैसी जलती है इसको बंद करना होता है। हमारे जो ये लाइटर होते हैं उसको बंद करना होता है, ये इसलिए सेंसर होता है। वो किस तरीके से काम करता है वो मैं एक नेक्स्ट वीडियो की बना दूंगा। साथ ही साथ आप देख रहे हैं इनके दोनों के जो साइज हैं वो बिल्कुल एक से हैं। आपको मैं अच्छी तरीके से दिखा रहा हूँ इसलिए कि जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना आ पाए। तो आप देख रहे हैं दोनों एक साइज के हैं। तो ये दोस्तों जो एक साइज के हैं वो हमारे लाइटर हैं छोटे, और जो हमारा बड़ा साइज का है वो है हमारा सेंसर। तो इस लाइटर को हम इधर लगाएंगे। आप कोई सा भी लाइटर किधर भी लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो थोड़ा सा ये बड़ा साइज का है तो बड़ा साइज का हमारा इधर जाएगा, जिससे कि हमारी दूरी जो है वो इसलिए इन्होंने छोटा दे रखा है कि ये पास पड़ेगा और ये दूर पड़ेगा। तो इससे आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो कि छोटा या बड़ा है, उससे कोई भी दिक्कत नहीं है। आप किधर भी कोई सा भी लगा सकते हैं। तो जैसे हमने खोला था वैसे ही हमें इन्हें टाइट कर देना है। और टाइट करते समय आपको जो ध्यान रखना है वो ये रखना है कि जो लाइटर है हमारा बिल्कुल सीधा रहे, जैसे हमने खोला था वैसे ही इसको लगाना है। तो आप देख रहे हैं लाइटर हमारा यहाँ पे बिल्कुल अटैच हो चुका है। और साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं, जो हमारे यहाँ पे पत्ती खड़ी हुई है इससे टच ना नहीं होना चाहिए दोस्तों। अगर टच होगा तो ये हमारा लाइटर काम नहीं करेगा। तो अगर आपका ये टच हो रहा है तो ये तो पत्ती को आप ऊपर कर दीजिए या फिर इसको आप ऊपर कर दीजिए। दूसरा हम लगा लेते हैं दूसरा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे दो लगे हुए हैं तो हमें एक साथ ही लगाने पड़ेंगे सेंसर, और साथ में हम इस पे लाइटर को हम एक साथ अटैच करेंगे, एक साथ हम पेच कसेंगे। ये दोनों हमने दोस्तों ये कस दिए हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से। और ये ध्यान रखें कि ये जो रबड़ है ये हमारी बाहर नहीं निकलनी चाहिए, ये हमारी अंदर होनी चाहिए सबकी तीनों की। अब ये दोस्तों हमने ये बिल्कुल ए टू जेड हमने यहाँ से बिल्कुल अच्छी तरीके से हमने लगा दी है। अब हम लगाएंगे इसकी डिब्बी। तो अब डिब्बी लगाने से पहले हम इसके कर लेते हैं दोस्तों कनेक्शन। तो आप देख रहे हैं जिसमें स्लिप है ये हमारा कॉइल के लिए और हमारा चिप के लिए और हमारा एलईडी। तो आप देखेंगे इसमें जिसमें कि हमारी चिप लगी हुई है उसमें हमारी जिसमें तीन तार है ये हमारी जाएगी कॉइल पे,
और ये जिसमें दो तार हैं ये हमारे हैं चिप के, और ये हमारी है एलईडी, जो आप एलईडी का मतलब जानती हैं किस तरीके से यूज़ होती है। और ये है हमारा अर्थिंग। तो दोस्तों अर्थिंग लगाना हम नहीं भूलेंगे, क्योंकि अगर आपने अर्थिंग नहीं लगाई तो ये प्रॉब्लम जनरेट कर लेगा, बहुत सारी प्रॉब्लम आ जाती हैं दोस्तों अगर आप अर्थिंग नहीं लगाएंगे। तो अब मैं इसके बारे में बात कर लेता हूँ दोस्तों। आप ये देख रहे हैं इस तरीके के जैक आएंगे, तो ये सेल की तरफ है, और ये जो आपके पिन देख रहे हैं ये जैक जो है ये हमारे थर्मोस्टेट के हैं। तो अब हम सीधा शुरुआत करते हैं दोस्तों थर्मोस्टेट से। तो थर्मोस्टेट में हम ये पिन इस तरीके से हम इसमें लगा देंगे, और अच्छी तरीके से हम इनको दबाएंगे, पुश करेंगे, जिससे कि ये हिले ना। उसके बाद दोस्तों हम लगाएंगे इसके सेल पे। सेल पे आप देख रहे हैं प्लस और माइनस, आप जानते ही होंगे, सेल को आप खोल के देख सकते हैं प्लस कौन सा है और माइनस कौन सा है, किधर की तरफ कौन सा आएगा। तो दोस्तों ये हमने माइनस प्लस के भी सेल के जो करंट है हमारे इसमें 3 वोल्ट जो जाएगा वो भी हमने लगा दिए हैं। अब हम दोस्तों करते हैं इसके कनेक्शन यहाँ से। तो आप देख रहे हैं ब्लैक वाले में 3 वायर हैं, तो ये हमारा लगेगा कोयल पे। तो कोयल की 3 वायर हमारी ये रही, तो इसको हम इस तरीके से लगा देंगे। और अब हमारा रहा चिप का काम। तो चिप जो है हमारी ये रही दोस्तों, चिप भी हमने लगा दी है। अब ये स्टैम्प पटर पटर कर रहा है क्योंकि मैग्नेट हमारी इसके पास ही है, तो मैग्नेट को हम नीचे कर देते हैं जिससे कि ये हमारा सेंसर जो है बंद हो जाए। अब लगाते हैं दोस्तों हम इसका अर्थ। तो अर्थिंग लगाने के लिए दोस्तों बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अर्थिंग आपने नहीं लगाई तो ये बहुत सी प्रॉब्लम जनरेट करने लगेगा और आप कंफ्यूज भी हो जाएंगे कि इसमें दिक्कत आ क्या रही है। तो कभी भी आप ये चीज़ अर्थिंग के लिए ना भूलें दोस्तों, अर्थिंग लगानी बहुत ही ज़रूरी है। ये दोस्तों हमने अर्थिंग भी लगा दी है, और अब हम कॉइल को इसको पूरी तरीके से हम फिट कर देते हैं यहाँ पे पेच की मदद से, जिससे कि ये हिल नहीं पाए। अब दोस्तों आपने देखा ये बिल्कुल A to Z हमने सब कुछ सीख लिया है, और साथ ही साथ ये चिप और ये हमारा कोयल के कनेक्शन, ये एलईडी। अब दोस्तों हम इसको चेक कैसे करेंगे, कैसे हम आइडेंटिफाई करें, कैसे हम सेटिस्फाई हों कि ये सही वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो आप देख रहे हैं ये चिप देख रहे हैं। अब आप इसको क्या करेंगे, यहाँ से ये एक बार्सल लगा हुआ है, तो आपने देखा ये जाली अब हम निकालेंगे, और निकालने के बाद यहाँ से पेचकस की मदद से इसकी जो मैग्नेट है वो हम आगे को करेंगे, क्योंकि ये पेचकस थोड़ा सा मोटा हो रहा है, इस वजह से ये हमारी मैग्नेट वो सॉरी पेचकस ये अंदर नहीं जा पा रहा है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, अगर ऐसी कभी भी दिक्कत आए, आपको बिगर गैस के बिगर मतलब के पानी के आपको चेक करना हो, तो सीधा इसको ऊपर की साइड में उठाइए, और आप देख रहे हैं कट कट की आवाज़ आने लगी है। अब हम इसको करेंगे नीचे। अब आप देखेंगे ये बंद हो गया है। तो जब आप इसको ऊपर नीचे करेंगे तो मैग्नेट कभी इधर से इधर जाएगी, तो इससे हमारा जो जो हमारा गीजर है वो वर्क करने लगेगा। अगर आपको ऐसे अगर कोई भी परेशानी है या कोई भी समस्या है, आप नहीं कर सकते ऐसे, तो आप सीधा ये चिप जो है इसको खोलिए, और खोलने के बाद आप ये ढीली हो जाएगी। जब ढीली हो जाए तब आप इसको आगे पीछे इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। थोड़ा ये पेच टाइट है, इसको मैं और ढीला कर लेता हूँ, जिससे कि ये आसानी से इधर उधर हो सके। यहाँ पे ये देखो दोस्तों, ये मैं इसकी चिप हटा रहा हूँ, ये मैं लगा रहा हूँ, यहाँ पे वर्क कर रहा है, ये यहाँ पे वर्क कर रहा है। और साथ ही साथ लाइटर पे भी नज़र आप मारें तो लाइटर भी हमारे चल रहे हैं, और इस तरीके से आप इसको चेक कर सकते हैं। अगर आप इसमें भी कोई भी दिक्कत आपको आ रही है, आप कोई भी समस्या आ रही है, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, इस तरीके से चेक हम नहीं कर सकते हैं, तो आपको मैं एक और ट्रिक बता रहा हूँ, जिससे आप उसकी मदद से भी बहुत अच्छी तरीके से इसको आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद आपको अगर इस तरीके से आपका काम नहीं चल रहा है, तो आप इसको हटाइए और पेचकस की मदद से इसको आप लगाइए डायरेक्ट, मतलब इसको हम कहते हैं डायरेक्ट चेक करना। तो जब आप इसको डायरेक्ट चेक करेंगे तो एक कॉइल की आवाज़ आएगी, आप सुनना एक टक से आवाज़ आएगी, तो वो कॉइल की आवाज़ होती है, वो ऊपर ऑपरेट करती है, ये आवाज़। तो अगर इस तरीके की आवाज़ आ रही है तो हमारा गैस गीजर जो है बिल्कुल वर्क कर रहा है। आप सेटिस्फाई हो जाइए कि हाँ हमारा गैस गीजर वर्क कर रहा है।
तो दोस्तों कैसी लगी हमारी ये वीडियो? अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो शेयर करें और लाइक करना दोस्तों ना भूलें दोस्तों। सिर्फ आप एक अंगूठा लगना है दोस्तों। और दोस्तों मैं कुछ ही दिन में लाइव आने वाला हूं दोस्तों। और आपका कोई भी कमेंट हो या कोई भी आपकी क्वारी हो या आप कोई भी मेरे से सवाल पूछना चाहते हैं दोस्तों, तो लाइव में आप जरूर आइएगा, क्योंकि मैं कुछ ही दिन में आपको मैसेज कर दूंगा कि मैं लाइव किस दिन आऊँगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हो सकता है लाइव में भी आपको मैं जल्द से जल्द कोशिश कर रहा हूँ मैं लाइव आने की। तो दोस्तों बने रहिए हमारे चैनल पे। और दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तुरंत कर लीजिए। ओके बाय बाय।